तो हेलो गाइस, मैं विशांत फ्रॉम एक्स ब्लॉगिंग चैनल। तो मैं अब खेल रहा हूँ इंडियन बाइक 3D। तो यहाँ पर मैं कस्टमाइज किया हूँ, जो आप लोग देख ही सकते हैं। यहाँ पर 4 पुलिस से कार है, बड़े एक है, यहाँ पर थार है, यहाँ पर फॉर्च्यूनर है और 4 पुलिस की कार है। तो मैं पर क्या करना चाहते हूँ, तो मैं यहाँ पर एक MLA है, मैंने इस पे MLA है, इस पे उसका फैमिली है और सब पुलिस इसको पहरा दे रहा है। मैं বাংলাতে বলছি। এই যে MLA করে যাবে। বলেছিলাম রোহিতকে যে কোর্টে যাবে, দিচ্ছে না। इसे ब्रेक ऐसे है। तो कैसा लगा आप कमेंट में जरूर बोलेगा, और कमेंट जरूर बोलবেন। बाय एंड लाइक दिस वीडियो एंड सब्सक्राइब माय चैनल।